क्या तुमने कभी नोटिस किया है, जब आप कभी किसी पेड़ को प्यार से छूते हो तो वो तुम्हें अपनी ठंडक वापस देता है। तुम किसी जानवर को प्यार करते हो तो वो बिना कुछ कहे तुमसे जुड़ जाता है, क्योंकि जो एनर्जी तुम नेचर को दोगे वही तुम्हें वापस मिलेगी। अगर तुम लाइफ में प्यार चाहते हो तो तुम्हें प्यार देना होगा, पेड़ों को, पानी को, मिट्टी को, जानवरों को, सबको। जब तुम एक पेड़ को हग करते हो ना, तो वो तुम्हारी नेगेटिविटी खींच लेता है और तुम्हें शांति दे जाता है। जब तुम किसी बेघर कुत्ते को रोटी खिलाते हो ना, तो वो तुम्हें ऐसे देखता है जैसे तुम उसके लिए भगवान हो। और ये नेचर नहीं है, ये एक साइकिल है कि जो तुम दोगे वही तुम्हें मिलेगा। अगर तुम्हें भी ये फील होता है तो कमेंट में लिखिए आई लव नेचर एंड नेचर लव्स मी। और एक और काम करो, जाओ और किसी पेड़ को हग करो, किसी भी बेघर जानवर को रोटी खिलाओ, उसे प्यार करो और देखो एनर्जी कैसे बदलती है।